स्वाधीन की शेरी तख्लीक़ात में असली ज़िंदगी के सारे रुझानात मिलते हैं। वो जिस दर्द को महसूस करते हैं उसी शिद्दत के साथ अपनी तख्लीक़ात में पेश भी करते हैं। जहाँ उनकी शायरी में घनघरत नज़र आती है, वहाँ प्यार और मोहब्बत की बातें भी मिलती हैं। कभी गर्म रेत पर नंगे पाँव चलने की ख्वाहिश, फिर कहीं घने छाँव में बैठकर कोई नई कविता लिखने के अरमान को पूरा करना चाहते हैं। उनके यहाँ ये बातें तो हर तरह से शिद्दत के साथ महसूस की जाती हैं। शशीनारायण स्वाधीन के अब तक 30 तख्लीक़ात मंज़र आम पर आ चुकी हैं, जो दिल्ली के मुख्तलिफ पब्लिशर्स ने शाये की हैं, जिसमें वानी पब्लिकेशन भी शामिल है। ये बड़ा खुशी का मौका खुशी महसूस होती है कि हैदराबाद के एक नौजवान शायर जो बरसों अपनी ज़िंदगी को मुख्तलिफ मसाइब में बरतने के बाद अपने फ़न पर पूरा अबूर कर रखते हुए उन्होंने दुनिया के सामने एक नई तरीक़े की नई बातें पेश की हैं। जहाँ तक उनकी ग़ज़लियात का ताल्लुक़ है, वहाँ पर कई ऐसे बातें जिनको में लिखना चाहिए, लेकिन उन्होंने अपने मुख्तसर 2 शेरों में सारी बात कह देते हैं। यही एक शायर का फ़न है, कमाल है। उन्होंने अब तक जितनी भी तख्लीक़ात पेश की हैं, उसमें गज़लों के अलावा नज़्में काफ़ी उन्होंने तहरीर की, जिसमें उनकी तवील नज़्म भी शामिल है। पता नहीं, एक सहाफ़ी, एक शायर, एक अदीब की हैसियत से उन्होंने अपनी ज़िंदगी को बनाने की कोशिश की है और उसमें बड़ी हद तक कामयाब भी रहे हैं। हैदराबाद में मैं नहीं समझता इतनी कम उम्र का कोई और शायर अदीब
या सहाफ़ी मौजूद है जो इतनी सारी किताबें तहरीर की हो। ये हैदराबाद के लिए भी फ़ख्र की बात है और हिंदी अदब में भी एक नुमाया कारनामा है। यकीनन इनकी सियासी फ़िक्र और इनकी बसारत की वजह से इन्होंने हर दर्द को बैन-अ-क़ौमी सतह पर देखने, परखने, महसूस करने की कोशिश की है। जहाँ इराक़ में क़त्ल खून होता है, जब फ़लस्तीनी अवाम को के साथ नाइंसाफ़ी की जाती है, यहीं अंदरूनी मुल्क जो फ़िरक़ा परस्त ताकतें हैं उनके ख़िलाफ़ लड़ने की उनकी ख्वाहिश, उनकी उमंग है और उसके ख़िलाफ़ उन्होंने बराबर अपनी तहरीर के ज़रिए उनके ख़िलाफ़ इज़हार ख़्याल करते रहे हैं। ये शायर जो ज़माने को अपने अंदर महसूस करता है तभी जाकर ये बात अपनी उनकी तख्लीक़ात में निकलती है। मैं शशि नारायण स्वाधीन से ये ख्वाहिश करूँगा कि वो अपनी कोई नई गज़ल पेश फरमाएँ। तो स्वाधीन साहब अब अपनी नई गज़ल। चलिए उसर साहब, जैसा आप कह रहे हैं, इन दिनों एक ताज़ा गज़ल जी। अच्छा उतर रही है छत से अपनी जी। कैसी गोरी गोरी धूप। वाह क्या बात है। उतर रही है छत से अपनी कैसी गोरी गोरी धूप। आंगन आंगन दौड़ पड़ी है गांव की अल्हड़ छोड़ी धूप। वाह वाह वाह। बारिश की बूंदों ने बदला मौसम का लहजा, लेकिन जी। ऊंचे पेड़ों पर बैठी है अब भी कोरी कोरी धूप। वाह। माँ के सीने से लिपटे बच्चे को दूध पिलाती सी, जी। पंखा झलती सी दोपहरी गाती सी लोरी धूप। वाह वाह। माँ के सीने से लिपटे बच्चे को दूध पिलाती सी, बहुत अच्छे। पंखा झलती सी दोपहरी गाती सी लोरी धूप। चिलम चढ़ाए शाम धुएं को आंखों में छितराती सी, चिलम चढ़ाए शाम धुएं को आंखों में छितराती सी। पेड़ के नीचे बैठ गई है जाती हुई अघोरी धूप। वाह वाह। पेड़ के नीचे बैठ गई है जाती हुई अघोरी धूप। बांट रही है खस के पंखे भीगी चादर इत्र फुलेल। वाह। बांट रही है खस के पंखे भीगी चादर इत्र फुलेल। खोल रही है घर घर जाकर अपनी आज तिजोरी धूप। वाह वाह। खोल रही है घर घर जाकर अपनी आज तिजोरी धूप। उतर रही है छत से अपनी कैसी गोरी गोरी धूप। आंगन आंगन दौड़ पड़ी है गांव की अल्हड़ छोरी धूप। वाह बहुत खूबसूरत गज़ल आपने सुनाई। अब देखिए इस गज़ल में भी जिन तशबीहात, जो इशारे और जिन तरफ इन्होंने इशारा किया है, जिन बातों को पेश किया है, ये बड़े महसूस करने वाली बातें हैं। इसी से ही इंसान या क़ारी मुतासिर होता है। वैसे स्वाधीन ने अपनी कई नज़मों में हुकूमत के नाकामियों के बारे में या ऐसी गलत पॉलिसियों के बारे में भी इज़हार ख़्याल अपनी शेरी तख्लीक़ात के ज़रिए किया है। तो उनकी एक मशहूर गज़ल है, माफ़ की बड़ी नज़म है, सच्ची वाला है। मैं चाहता हूँ कि उसको थोड़े बंद ये आपके सामने पेश करें। सचिवालय का संदर्भ जब आता है तो सचिवालय से बड़ा सेक्रेटेरिएट, उसी से जुड़ी एक कविता और उसी तरह की एक कविता है कि लिखो अभी अंधेरा राज है पृथ्वी पर। लिखो कि अभी अंधेरा राज है पृथ्वी पर। लिखो कि लड़ रहे हैं दुनिया में हम पिछड़े हुए। लिखो कि अभी अंधेरा राज है पृथ्वी पर। लिखो कि लड़ रहे हैं दुनिया में हम पिछड़े हुए। लिखो कि हमारे हाथ थामे हुए हैं अभी हसिया और हथौड़ा। लिखो कि हमारे हाथ थामे हुए हैं हसिया और हथौड़ा। लिखो कि बंद कारखानों के सामने हम सुलगा रहे हैं आग। लिखो कि बंद कारखानों के सामने हम सुलगा रहे हैं आग। लिखो कि उम्मीद नहीं हारे हैं अंधेरों में भी हमारे दिन। लिखो कि उम्मीद नहीं हारे हैं अंधेरों में भी हमारे दिन। लिखो खेती हर किसानों अपनी आत्महत्याओं के विरुद्ध
आज की रात तुम हर दीवार पर लिखो, आदमी के दिमाग में लाल स्याही से लिखो। वाह वाह वाह। और एक नज्म जैसा नुसरत साहब ने कहा है, एक तवील नज्म, वृक्ष की झुकी हुई हरी डाल की यह परछाई, देखो आज झील के पानी में रक्स कुना है। क्या बात है। वृक्ष की झुकी हुई हरी डाल की यह परछाई, देखो आज झील के पानी में रक्स कुना है। जिसका अक्स खो गया था बरसों पहले, आज फिर जिंदा हुआ तुम्हारी आंखों में। तुम्हारी आंखें जिसमें अश्कों का समंदर अपने तटों को डहा चुका। एक तूफान बना और पैमाना पैमाना छलकाता हुआ मुस्तका पहुंचा। तुम्हारी आंखें जिसमें अश्कों का समंदर अपने तटों को डहा चुका, एक तूफान बना और पैमाना पैमाना छलकाता हुआ मुस्तका पहुंचा। मैंने जिसे दिए थे कभी अपने उजाले, उसने फेर दिए उन उजालों को अंधेरों में चिराग की शक्ल में मैंने महफूज रखा है। आज वह चिराग तुम्हें सौंप रहा हूँ। सदफ तमाम रेत ही निकली। एक लंबे सहरा के सफर के बाद मैंने देखी है आज वृक्ष की झुकी हुई हरी डाल की परछाई, झील के पानी में रक्स कुना है। मैंने देखा है तुम्हारी आंखों में एक प्यासा दुख पैमाना पैमाना अक्ष पीता है। मैंने देखा है तुम्हारी आंखों में एक प्यासा दुख पैमाना दर पैमाना अश्क पीता है। इस दुनिया में अब फैसला लेने का वक्त बहुत करीब है। तुम वो सुबह की किरण हो जो जिंदगी की खिड़की से मेरे घर में दाखिल हुई। अपने में गुम रात चबाती रही थी अब तक, रात जिसमें तुम्हारे सपनों का ठीक ठीक पता भी नहीं था तुम्हें। रात जिसमें तुम अकेली मोमबत्ती की तरह जलती हुई अपना मोम जैसे मेरे लिए ही अब तक इकट्ठा करती रही। मेरी रातों में अब तुम शरीक हो। सांसों की जप में तुम्हारा ही नाम अहिर्निश। तुम कोई नाम न थी इससे पहले, खुद अपने लिए भी नहीं। खुद में खुद से फासला, खुद में अपना अंधेरा बनी रही थी। कोई पुल भी न था हमारे बीच। मेरी जिंदगी तुम्हारी केश छाया को ढूंढती फिरी। मेरी जिंदगी तुम्हारी केश छाया को ढूंढती फिरी थी। तुम वो छाया हो जिसे मैंने अपने जन्म से पहले देखा था। फिर मनमंतरों ने तुम्हें छिपाए रखा। मैं ढूंढता रहा तुम्हें अपने शब्द संसार में। इस अंधेरे में वो जागती शहर, मैंने कितने शबे तार छेड़े और तुम तक अपना पैगाम पहुंचाया। तुम जो अपने आरजुओं के सहरा में भटकती रही थी अपनी सांसों से, अब मैं तुम्हें पी रहा हूँ शनै शनै। मैं देख रहा हूँ कि वृक्ष की झुकी हुई हरी डाल की परछाई झील के पानी में आज रक्स कुना है, जिसमें हमारे बदन भी झिलमिला रहे हैं। अंधेरे का ढह चुका है किला, शफक पर देखो एक नया सवेरा खड़ा हो रहा है। आज के तुलू होते सूरज को आओ हम सलाम करें। रात एक दूसरे के लबों से जो पी लिया है जिंदगी का नया अमृत, आज की यह सुबह तुम्हारे नाम से शाम तक जाएगी। शाम सवेरे से मिलेगी, हजारों लाखों अरबों सवेरे रातों के बाद हम देखेंगे इस समंदर का पता किसने तुम्हें दिया था। यह कश्ती मेरी नहीं तुम्हारी है, जो हजारों फूलों के खिलने के समय सुबह आसमान में उड़ते फाख्ताओं के समय किनारी पहुंची है। हम तुम समंदर के किनारे खड़े हुए अपने खंडित सपनों को तलाश रहे हैं, अपने खंडित सपनों को तलाश रहे हैं। 100 दिन जिंदगी के हर मौसम को बर्दाश्त किया, बल्कि उसको परखा और अच्छी तरीके से उन मौसमों की लज्जतों को महसूस करते हुए अपने शरीर तख्लीक़ात में उन सारी बातों को पेश करने की कोशिश की है। कुछ माजी की तलखियाँ, कुछ हाल की खुशियाँ और कुछ बीच के दरमियानी जो बातें हो जाती हैं, वो दुख दर्द की बातें, वो सारी की सारे ये एहसास शायरी 100 दिन की शायरी में आपको महसूस कर सकते हैं। मैं ये कह सकता हूँ कि 100 दिन की शायरी हिंदी और उर्दू के लिए एक बहुत अजीम कारनामा है। इस 100 दिन बहुत ही आराम के साथ, सहूलत के साथ उर्दू के अल्फाज का अपनी शायरी में इस्तेमाल करते हैं और बहुत सही जगह उसका इस्तेमाल होता है। इस तरह से यहाँ पे उर्दू और हिंदी की जो संगम की बात है, जो मेल की बात है, वो 100 दिन ने
अपनी शायरी में इन तमाम चीज़ों को पेश किया है, महसूस किया है। मैं समझता हूँ कि आने वाली नस्लें इनकी तख्लीक़ात को, इनकी शेरी बातों को समझेगी और उसको बहुत दिनों तक याद रखेगी। नारायण स्वाधीन प्रस्तुत है कुछ समसामयिक गज़लें और कविताएं। पहले मजमूए कलाम सड़क सिर्फ रास्ता नहीं से प्रस्तुत है यह गज़ल। कुछ लम्हों में खौफ का दरिया पार करेंगे, कुछ लम्हों में खौफ का दरिया पार करेंगे, बास पे अब कमज़ोर परिंदे वार करेंगे। कुछ लम्हों में खौफ का दरिया पार करेंगे, बास पे अब कमज़ोर परिंदे वार करेंगे। इसी तरह अगर धूप की तेजी बढ़ती जाए, इसी तरह अगर धूप की तेजी बढ़ती जाए, सूरज का जीना भी हम दुश्वार करेंगे, सूरज का जीना भी हम दुश्वार करेंगे। जिसकी हर सुर्खी में तेरा नाम रहेगा, यह प्रयोग देखें कि जिसकी हर सुर्खी में तेरा नाम रहेगा, तन्हाई को हम ऐसा अखबार करेंगे। जिसकी हर सुर्खी में तेरा नाम रहेगा, तन्हाई को हम ऐसा अखबार करेंगे। हमसे तो बोलेंगे हटकर रास्ता देना, हमसे तो बोलेंगे हटकर रास्ता देना, लेकिन खुद को राहों में दीवार करेंगे, लेकिन खुद को राहों में दीवार करेंगे। और साये की सूरत में तू जो साथ रहेगा, सहराओं की तेज धूप से प्यार करेंगे। कुछ लम्हों में खौफ का दरिया पार करेंगे, बास पे अब कमज़ोर परिंदे वार करेंगे। एक गज़ल है जो किन्हीं आपात हालात में लिखी गई है, जो कारखानों पे लॉकआउट होता है उसके विरोध में उस समय लिखी गई एक गज़ल कि वो जहर में बुझी हुई तलवार हो गया, वो जहर में बुझी हुई तलवार हो गया, हड़ताल में जो शख्स गिरफ्तार हो गया। वो जहर में बुझी हुई तलवार हो गया, हड़ताल में जो शख्स गिरफ्तार हो गया। कैसी खबर थी फैली तो बस फैलती गई, कैसी खबर थी फैली तो बस फैलती गई। ऐसा लगा हर आदमी अखबार हो गया, ऐसा लगा हर आदमी अखबार हो गया। क्या शख्स था कि सबके लिए तेज धूप था, क्या शख्स था कि सबके लिए तेज धूप था। मेरे लिए तो साये दीवार हो गया, मेरे लिए तो साये दीवार हो गया। और सहरा बिछे हुए थे मेरे घर में क्या हुए, सहरा बिछे हुए थे मेरे घर में क्या हुए। सूरज बुझा हुआ है कि बीमार हो गया। और इसका अंतिम शेर है कि जिस रास्ते से जाके मैं खुद को बचा सकूं, वो रास्ता भी शहर में पुरखार हो गया। जिंदगी में हम अनेक दुर्घटनाओं और घटनाओं से गुजरते हैं, जिसमें कुछ दृश्यमान स्थितियों का अपना महत्व होता है और ये दृश्य ऐसे जहन में बैठ जाते हैं कि कविता में स्वयं शब्दों के जरिए उतरते जाते हैं। इसको देखिए कि आसान नहीं है वैसे भी आसार देखना, आसान नहीं है वैसे भी आसार देखना, रस्तों में कटती राह की दीवार देखना। आसान नहीं है वैसे भी आसार देखना, रस्तों में कटती राह की दीवार देखना। पंखों से मोरनी के वो खुलती शहर के बीच, पंखों से मोरनी के वो खुलती शहर के बीच, सूरज के चढ़ते मोल का बाजार देखना, सूरज के चढ़ते मोल का बाजार देखना। और बूढ़े बड़ों की अपनी सियासत की जंग में बच्चों के हाथ बिकते हैं अखबार देखना, बूढ़े बड़ों की अपनी सियासत की जंग में बच्चों के हाथ बिकते हैं अखबार देखना। और सड़कें बदल रही है समंदर के जिस्म में, टूटे शिकस्ता लोगों की पतवार देखना। क्या क्या बदल गया है ज़माने के साथ साथ,
अब आईने में खुद को कई बार देखना। क्या क्या बदल गया है ज़माने के साथ साथ, अब आईने में खुद को कई बार देखना। रचनाकार और रचना के बीच यकीनन राजनीतिक चेतना का अभ्युदय हुआ है और आम आदमी की आवाज़ बनती यह गज़ल प्रस्तुत है। जब अपने अख्तियार से वो बेदखल हुए, जब अपने अख्तियार से वो बेदखल हुए, सड़कों के सारे लोग मेरे हम शक्ल हुए। जब अपने अख्तियार से वो राख का क्या हाल हो गया, लोगों के अब सवाल भी मख्तल में हल हुए। इस शहरे बेचराग का क्या हाल हो गया, लोगों के अब सवाल भी मख्तल में हल हुए। परचम सड़क हवाएं सदा सिर्फ साथ हैं, जंगल की इन फजाओं में हम ही सफल हुए। जंगल की इन फजाओं में हम ही सफल हुए। अब तक हरा है प्यार भरे जख्म का शजर, लगता है उससे जैसे जुदा हम तो कल हुए। अब तक हरा है प्यार भरे जख्म का शजर, लगता है हम तो उससे जुदा जैसे कल हुए। जब अपने अख्तियार से वो बेदखल हुए, सड़कों के सारे लोग मेरे हम शक्ल हुए। श्रमिक जनचेतना जो जीवन का एक प्रगतिशील कविता का हिस्सा रही है, उसी के दृष्टि से लिखी यह गज़ल कि मुझको डराए रोज की तरह न शाम आज, मुझको डराए रोज की तरह न शाम आज, मैं भी दिए का कर चुका हूँ इंतज़ाम आज, मैं भी दिए का कर चुका हूँ इंतज़ाम आज। ले जा के साथ तुझको कहीं फिर रुला न दे, ले जा के साथ तुझको कहीं फिर रुला न दे, यादों की उंगलियों को न भूले से थाम आज। उतरा था मेरे सहन में सूरज बुझा हुआ, उतरा था मेरे सहन में सूरज बुझा हुआ, उसने ही खुद बदल लिया अपना निज़ाम आज, उसने ही खुद बदल लिया अपना निज़ाम आज। और ये शेर देखिए कि दिल मेरा लग सका न किसी भी मुकाम पर, दिल मेरा लग सका न किसी भी मुकाम पर, आता रहा है याद वही एक नाम आज, आता रहा है याद वही एक नाम आज। सूरज की राख चारों तरफ फैलने लगी, सूरज की राख चारों तरफ फैलने लगी, बुझने लगे हैं रास्ते वो फिर तमाम आज, बुझने लगे हैं रास्ते वो फिर तमाम आज। इसी क्रम में एक और गज़ल है। थे ताख में जो बीज अगर बो गए होते, थे ताख में जो बीज अगर बो गए होते, कुछ पेड़ भी अब तक तो बड़े हो गए होते, कुछ पेड़ भी अब तक तो बड़े हो गए होते। यादों की तेरी खैम में उखड़ जाते कभी के, एक पल भी अगर चैन से हम सो गए होते। दरिया का सफ़र नाव में कागज़ की कटेगा, दरिया का सफ़र नाव में कागज़ की कटेगा, ये सोच के चलते तो कहीं तो गए होते, ये सोच के चलते तो कहीं तो गए होते। ये उम्र भी सहरा का कड़ा ऐसा सफ़र है, पीते ना अगर धूप तो हम खो गए होते, पीते ना अगर धूप तो हम खो गए होते। और इस संग्रह से एक अंतिम गज़ल है। गो ठहरने को तो राहों में शजर पड़ते हैं, गो ठहरने को तो राहों में शजर पड़ते हैं, पर हमें देखते ही बाज उतर पड़ते हैं, पर हमें देखते ही बाज उतर पड़ते हैं। हो चली शाम, हो चली शाम, सुलग उठी है तन्हाई भी, हो चली शाम, सुलग उठी है तन्हाई भी, याद के पाँव जिधर तू है उधर पड़ते हैं। हो चली शाम, सुलग उठी है तन्हाई भी, याद के पाँव जिधर तू है उधर पड़ते हैं। और वक्त की धूप से
बचना तो बहुत मुश्किल है, वक्त की धूप से बचना तो बहुत मुश्किल है। उम्र की राह में बेसाया शजर पड़ते हैं, उम्र की राह में बेसाया शजर पड़ते हैं। हम नहीं रौंदी हुई राह पे चलने वाले, हम नहीं रौंदी हुई राह पे चलने वाले। हम तो चलते हैं उधर पाँव जिधर पड़ते हैं, हम तो चलते हैं उधर पाँव जिधर पड़ते हैं। अब उजालों में लुटा करते हैं लुटने वाले, गांव की राह में स्वाधीन नगर पड़ते हैं, गांव की राह में स्वाधीन नगर पड़ते हैं। और कुछ गज़लें जो इन दिनों मैंने लिखी, सबसे पहले एक गज़ल जो मैंने एक लंबी बीमारी के दौरान अस्पताल में लिखी, जब आईसीयू में मुझे दाखिल कराया गया था और ऐसे हालात में सूरज को कई दिन तक मैंने नहीं देखा, उसकी व्यथा इस गज़ल में आई है। सूरज की याद टूट के दिल में बिखर न जाए, सूरज की याद टूट के दिल में बिखर न जाए। ये बूंद बूंद रात नसों में उतर न जाए, सूरज की याद टूट के दिल में बिखर न जाए। ये बूंद बूंद रात नसों में उतर न जाए। बिछड़े हुए मिले भी तो हम फिर उसी जगह, बिछड़े हुए मिले भी तो हम फिर उसी जगह। ज़ख्मे जुदाई दिल के उफ़क़ पर उभर न जाए, ज़ख्मे जुदाई दिल के उफ़क़ पर उभर न जाए। तस्वीर दर्द हूँ मेरी तस्वीर यूँ बना, तस्वीर दर्द हूँ मेरी तस्वीर यूँ बना। चेहरे का रंग है जो रहे वो उतर न जाए। तस्वीर दर्द हूँ मेरी तस्वीर यूँ बना। चेहरे का रंग है जो रहे वो उतर न जाए। ख्वाबों की किरचियों को भी रखना संभाल कर, ख्वाबों की किरचियों को भी रखना संभाल कर। दौलत कहीं ये जुल्म के हाथों बिखर न जाए। वादा किया था साथ निभाने का सुबह को, अब शाम होने आई कहीं वो मुकर न जाए, अब शाम होने आई कहीं वो मुकर न जाए। इसी क्रम में इससे पूर्व लिखी कुछ गज़लें, जिनमें से एक गज़ल है जो महानगर की अपनी सभ्यता में सांस लेते हुए हम लोगों की आवाज़ और एक ज़हनी कैफियत इसमें अपने रंग भरती है। ज़द में इमारतों की मैं सबकी नज़र में हूँ, ज़द में इमारतों की मैं सबकी नज़र में हूँ। बरसों से इनके बीच हूँ मिट्टी के घर में हूँ। ज़द में इमारतों की मैं सबकी नज़र में हूँ। बरसों से इनके बीच हूँ मिट्टी के घर में हूँ। रोया हूँ तुझको बरसों मुझे और मत रुला, रोया हूँ तुझको बरसों मुझे और मत रुला। दिल हूँ मैं एक ऐसा के भूखे असर में हूँ, दिल हूँ मैं एक ऐसा के भूखे असर में हूँ। दिल मेरा बन चुका है जो ज़ख्मों की किताब, दिल मेरा बन चुका है जो ज़ख्मों की किताब। पढ़ना इसे भी तू मैं तेरी चश्म तर में हूँ, पढ़ना इसे भी तू मैं तेरी चश्म तर में हूँ। कहने को लौट आया हूँ दहलीज से तेरी, जब चाहे तू पुकार तेरी रह गुज़र में हूँ। कहने को लौट आया हूँ दहलीज से तेरी, जब चाहे तू पुकार तेरी रह गुज़र में हूँ। रोशन है तेरी याद का मुझ में कोई चिराग, रोशन हूँ मैं भी और तेरी शामों सहर में हूँ, रोशन हूँ मैं भी और तेरी शामों सहर में हूँ। कबीरदास जी ने लिखा है कि हमन है इश्क मस्ताना अमहू से होशियारी क्या। इस पंक्ति से साभार प्रस्तुत है एक इसी ज़मीन पर लिखी अपनी गज़ल, जो थोड़ी सूफ़ी कैफियत को लिए हुए भी है कि नहीं जाने हकीकत
फिर ये दो नजरें भी प्यारी क्या, नहीं जाने हकीकत फिर ये दो नजरें भी प्यारी क्या, रही है खुद से ही अब तक यहाँ दूरी हमारी क्या। नहीं जाने हकीकत फिर ये दो नजरें भी प्यारी क्या, रही है खुद से ही अब तक यहाँ दूरी हमारी क्या। बनी है खाक से दुनिया ये सोने की अटारी क्या, बनी है खाक से दुनिया ये सोने की अटारी क्या, कि पिंजरा तोड़ के भागेगा तोता इससे यारी क्या, कि पिंजरा तोड़ के भागेगा तोता इससे यारी क्या। निभाने में लगी निस दिन की है ये मारा मारी क्या, निभाने में लगी निस दिन की है ये मारा मारी क्या। जो दिल पर बोझ है अपने भी यारो इतना भारी क्या, जो दिल पर बोझ है यारो अपने, जो दिल पर बोझ है अपने भी यारो इतना भारी क्या। जो रास्ता मिल गया तुझको खुद ही में अब ठिकाना कर, जो रास्ता मिल गया तुझको खुद ही में अब ठिकाना कर। लगी है लो तो अब इससे भी है बचने की बारी क्या, लगी है लो तो अब इससे भी है बचने की बारी क्या। और जमाना घर है तिनकों का बिखर जाएगा पल भर में, खड़ी है आंधियां दर पर हवाओं की सवारी क्या। नहीं जाने हकीकत फिर ये दो नजरें भी प्यारी क्या, रही है खुद से ही अब तक यहाँ दूरी हमारी क्या। और दो ताज़ा गज़लें इसी परिप्रेक्ष्य में आगे सुनिए जो लिखी गई है यहाँ पर इन दिनों। किसी को हाल जो अपना बताने लगते हैं, किसी को हाल जो अपना बताने लगते हैं, वो लोग हम पर मगर मुस्कुराने लगते हैं, वो लोग हम पर मगर मुस्कुराने लगते हैं। तुम्हारे शहर में आकर उजड़ गए हम भी, तुम्हारे शहर में आकर उजड़ गए हम भी, ये देखना है कहाँ जा ठिकाने लगते हैं। तुम्हारे शहर में आकर उजड़ गए हम भी, ये देखना है कहाँ जा ठिकाने लगते हैं। बड़ी खुशी से लिए जख्म के ये नजराने, बड़ी खुशी से लिए जख्म के ये नजराने, लहू को थमने में लेकिन जमाने लगते हैं। बड़ी खुशी से लिए जख्म के ये नजराने, लहू को थमने में लेकिन जमाने लगते हैं। वही सितम वही तर्क ताल्लुकात की बात, वही सितम वही तर्क ताल्लुकात की बात। अजीब लोग हैं फिर दिल दुखाने लगते हैं, अजीब लोग हैं फिर दिल दुखाने लगते हैं। और धुंधल के शाम के दिखला गए तेरी तस्वीर, धुंधल के शाम के दिखला गए तेरी तस्वीर। चिराग याद के फिर झिलमिलाने लगते हैं, चिराग याद के फिर झिलमिलाने रखते हैं। एक और सामयिक गजल। दौरे हाजिर में कहाँ अपने ही घर के हम हैं, दौरे हाजिर में कहाँ अपने ही घर के हम हैं, जिसकी मंजिल ही नहीं ऐसे सफर के हम हैं। दौरे हाजिर में कहाँ अपने ही घर के हम हैं, जिसकी मंजिल ही नहीं ऐसे सफर के हम हैं। चार दीवारी में है गुलदान से कीमत वरना, चार दीवारी में है गुलदान से कीमत वरना, इन गुलाबों से भी कम एक नज़र के हम हैं, इन गुलाबों से भी कम एक नज़र के हम हैं। कौन खोलेगा भला अपने सवालों की गिरह, कौन खोलेगा भला अपने सवालों की गिरह। सामने उनके कहाँ अपने हुनर के हम हैं, सामने उनके कहाँ अपने हुनर के हम हैं। जिंदगी आती नहीं हमको नजर दूर तलक, जिंदगी आती नहीं हमको नजर दूर तलक। इस अजल रात की ये कैसी शहर के हम हैं, इस अजल रात की ये कैसी शहर के हम हैं। वो भी हमसे ही पता पूछता रहता है मगर, उसने जाना ही नहीं कौन डगर के हम हैं, उसने जाना ही नहीं कौन डगर के हम हैं।
स्मृतियों की जब बात चलती है तो आंखों के आगे क्या क्या पिछला माजी सब कुछ गुजरने लगता है। इस पर चंद शेर सुनिए कि आंखों के आगे से कितने साए साए जाते थे, आंखों के आगे से कितने साए साए जाते थे, मुद्दत गुजरी बिछड़े जिनसे लोग वो आते जाते थे, मुद्दत गुजरी बिछड़े जिनसे लोग वो आते जाते थे, शाम उदासी के आंगन में शम्मा तलक बुझ जाती थी, शाम उदासी के आंगन में शम्मा तलक बुझ जाती थी, दर्द के परचम दिल के कोने कोने में लहराते थे, दर्द के परचम दिल के कोने कोने में लहराते थे। और शेर देखिए कि कौन सवेरा लिखता था उन ऊंचे पर्वत रस्तों पर, दाना चुगने सारे पंछी शाखों से उड़ जाते थे, कौन सवेरा लिखता था उन ऊंचे पर्वत रस्तों पर, दाना चुगने सारे पंछी शाखों से उड़ जाते थे। और दिल के पूजा घर में रखी एक मूरत के आगे हम घंटों दोनों आंखों से पूजा जल बरसाते थे। एक गजल है, उसके चंद शेर। सितारे शाम में पिछले सफर के देखते हैं, सितारे शाम में पिछले सफर के देखते हैं, ये वलवले जो उठे हैं जिगर के देखते हैं, सितारे शाम में पिछले सफर के देखते हैं, ये वलवले जो उठे हैं जिगर के देखते हैं। तुम्हारी बातों के महके हुए गुलों में यहाँ, तुम्हारी बातों के महके हुए गुलों में यहाँ, शहर के रंग इधर और उधर के देखते हैं, शहर के रंग इधर और उधर के देखते हैं। यहाँ जो हमको कोई देखने नहीं आता, यहाँ जो हमको कोई देखने नहीं आता, कि बाम उधर से ही साए उतर के देखते हैं, कि बाम उधर से ही साए उतर के देखते हैं। और शेर देखिए कि उठाने देता नहीं, उठाने देता नहीं सर गुनाह का एहसास, उठाने देता नहीं सर गुनाह का एहसास, तमाम लोग हमें अपने घर के देखते हैं, तमाम लोग हमें अपने घर के देखते हैं। और शेर देखिए कि कहाँ पे आपसे मिलना नसीब होगा फिर, कहाँ पे आपसे मिलना नसीब होगा फिर, मिला है वक्त जो हम आँख भर के देखते हैं, जो देखना है तुम्हें आँख भर के देखते हैं, जो देखना है तुम्हें आँख भर के देखते हैं। कुछ फिर उसी तरफ हम लौट आते हैं जहाँ पर जिंदगी में जन आंदोलन की एक भूमिका होती है। एक रोज तुम्हें अपने ही घर याद करेंगे, एक रोज तुम्हें अपने ही घर याद करेंगे, बिछड़े हुए आंगन के शजर याद करेंगे, एक रोज तुम्हें अपने ही घर याद करेंगे, बिछड़े हुए आंगन के शजर याद करेंगे, महकेंगे गुले जख्म मगर याद करेंगे, महकेंगे गुले जख्म मगर याद करेंगे, वो लोग हमें वक्त सफर याद करेंगे, महकेंगे गुले जख्म मगर याद करेंगे, वो लोग हमें वक्त सफर याद करेंगे। सुलगेंगे दिए याद के तन्हाई में हर शाम, सुलगेंगे दिए याद के तन्हाई में हर शाम, भड़केंगे शरर और भी घर याद करेंगे, भड़केंगे शरर और भी घर याद करेंगे। और तुम अपने लहू रंग के परचम को उठाओ, तुम अपने लहू रंग के परचम को उठाओ, ये सुर्ख सवेरों के नगर याद करेंगे, जल उठेगी ये शम्मा उम्मीदों की हरेक शब, खुल जाएंगी राहें भी अगर याद करेंगे, खुल जाएंगी राहें भी अगर याद करेंगे। इन दिनों लिखी हुई गजलों में एक गजल यूं भी है कि दिन की रोशनी में कौन साथ अब निभाता है, दिन की रोशनी में कौन साथ अब निभाता है,
रात का नशा भी तो टूट टूट जाता है। दिन की रोशनी में कौन साथ अब निभाता है, रात का नशा भी तो टूट टूट जाता है। रोज होती जाती है उल्टी हर हकीकत भी, रोज होती जाती है उल्टी हर हकीकत भी। रंग रात और दिन का रोज बदला जाता है। रेत पर ये नींदों की तेजोतुंद हवाओं में, ख्वाब के घरों दिलों में क्यों कोई बुलाता है। कौन आजमाएगा इश्क और जुनू का फर्क, दर्द खुद दवा अपनी ढूंढ ढांढ लाता है। कौन आजमाएगा इश्क और जुनू का फर्क, दर्द खुद दवा अपनी ढूंढ ढांढ लाता है। दिल में शाम के यूं तो चांद रोज उगता है, साहिले समंदर से हमको क्यों बुलाता है, साहिले समंदर से हमको क्यों बुलाता है। इस ताजी गजलों में एक और, चलता ही रहा आंख में पानी का सफर भी, चलता ही रहा आंख में पानी का सफर भी, डूबा ही किए सिलसिले शाम सहर भी। चलता ही रहा आंख में पानी का सफर भी, डूबा ही किए सिलसिले शाम सहर भी। देखा करें कब तक यूं ही शोलों के नज़ारे, देखा करें कब तक यूं ही शोलों के नज़ारे। एक रोज़ तो जल जाएगा ये अपना जिगर भी, एक रोज़ तो जल जाएगा ये अपना जिगर भी। लोगों ने गंवा डाले ठिकाने सभी अपने, लोगों ने गंवा डाले ठिकाने सभी अपने। आंधी में गिरा टूट के आंगन का शजर भी, आंधी में गिरा टूट के आंगन का शजर भी। स्वाधीन भला कैसे बचाएंगे किसी को, मरते हैं यहाँ लोग इधर भी और उधर भी। चलता ही रहा आँख में पानी का सफ़र भी, डूबा ही किए सिलसिले शाम और सहर भी। एक कविता है, इसमें अपने बचपन की स्मृतियाँ हिल्लोरित हो उठी हैं। इसका शीर्षक मैंने दिया है वे दिन। एक हिंदी की कविता प्रस्तुत है। घर की छतें तब होती थी लाल रंग की खपरेल वाली, घर की छतें तब होती थी लाल रंग की खपरेल वाली। मूसलाधार बारिश के थपेड़ों और बिल्लियों की आपसी मुठभेड़ों में खिसक जाती थी अगर थोड़ी सी भी छत। उसके छिद्र से आसमान देखा करते हम बचपन में। वे भी दिन थे अपनी दुनिया में खोए रहने के, वे भी दिन थे अपनी दुनिया में खोए रहने के। जब वर्षा की बूंदों से चूल्हे ठंडे पड़ जाते थे, छत से नहीं उठता जब था धुआं हमारे घर, खबर पहुंच जाती दूर दूर तक कि हमारे घर में नहीं पकी आज रोटी। वे भी दिन थे हमदर्दी में संवरने के। जब धूप के निकलने का इंतजार करती घर की दीवारें और चौका बुहारती माँ करती खपरेल छवाने की मांग बाबू से, पिता ढूंढ धान लाते अपनी जुगत से मिस्त्री। मिस्त्री छवाता था जब खपरेल, वह तल्ला विहीन लाल गिलास जैसी होती। दो भागों में खुरपी की मार से किस सलीके से अलग करता था उन खपरेलों को मल्लैया। छतें बंध जाती, बिल्लियां खपरेलों में बच्चे देती, हम उनके नाम रखते। दौड़ आती वे म्याऊं म्याऊं करती, माँ और दादी उनसे बातें किया करती। वे भी दिन थे जिंदगी के सुनहरे और आग के। दादा 3 पैसे की आइसक्रीम मोल लेकर अपनी छाती पर चढ़ाकर हमें प्यार से खिलाया करते। बातों ही बातों में वे कराते आसमानी सैर और नंबरदारिन हमें सोते वक्त कहानियाँ सुनाती। वे भी दिन थे छोटे छोटे कमरों में रहने के, जब घर का छोटा आंगन भी कोसों फैला लगता था। अक्सर आंधियाँ चलती, जब रुक जाती बारिश हम ओले और गुलबोहर चुनते, जाने किसके लिए। वे भी दिन थे एहसास से भर आने के, वे भी दिन थे एहसास से भर आने के। जब रिसालों को खरीदने जाते हम पिता के साथ, भालू और बंदर की रंगीन तस्वीरों को लगते और ले आते साथ में
मीठी गोली की मनमोहक डिब्बियां उड़ते आसमान में उड़न खटोले सरीखे वे भी दिन थे पहली बार कविता लिखने के। दिन जैसे जैसे बड़े होने लगे हम भी बड़े होने लगे। खुद के खोल में आज हम अपनी ही परछाई ढूंढ रहे हैं, उन्हीं सस्ती के जूतों को पहने हुए, उन्हीं सस्ती के जूतों को पहने हुए। और इसमें एक कविता है जो कर्नाटका की नदियों और तमिलनाडु की नदियों के बंटवारे पर सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक लिखी गई कविता है कि नदियों के बंटवारे को लेकर, इसका टाइटल मैंने बेजुबान नदियां रखा है, कि नदियों के बंटवारे को लेकर कोर्ट के फैसले के विरुद्ध लगा दी गई है पानी में आग और जला दी गई है बसें। नदियों के बंटवारे को लेकर कोर्ट के फैसले के विरुद्ध लगा दी गई है पानी में आग और जला दी गई है बसें। इस आहूत बंद में ये जलती हुई कावेरी, कृष्णा और गोदावरी कहाँ जाकर करेगी फरियाद। इस आहूत बंद में ये जलती हुई कावेरी, कृष्णा और गोदावरी कहाँ जाकर करेगी फरियाद। क्या इन सब की सुनवाई समुद्र करेगा? फिलहाल समुद्र में नदियां अपने अपने हिस्से का पानी तलाश रही है। अपनी अपनी नदियों के पक्ष में रहनुमा खटखटा रहे हैं आंदोलन का द्वार, और पानी में मछलियां लामबंद हो रही है इनके खिलाफ, और पानी में मछलियां लामबंद हो रही है इनके खिलाफ। एक गजल है कि खुद बन गए जब आईने पत्थर कई दिन तक, खुद बन गए जब आईने पत्थर कई दिन तक, बेचेहरा रहे हम भी तो अक्सर कई दिन तक, बेचेहरा रहे हम भी तो अक्सर कई दिन तक। अब के जो फसादात में इस तरह जला शहर, आँखों में रहे शोलों के मंजर कई दिन तक। अब के जो फसादात में इस तरह जला शहर, आँखों में रहे शोलों के मंजर कई दिन तक। वो अपने वतन के थे, बसाना था उन्हें भी। गुजरात में नरसंहार के बाद जो हालात हुई, उसमें जिन लोगों को त्रिशूलों पर ले जाकर मार दिया गया, उन लोगों के नाम, वो अपने वतन के थे, बसाना था उन्हें भी। मिलते रहे हम उनसे बराबर कई दिन तक, मिलते रहे हम उनसे बराबर कई दिन तक। लोगों के चले जाने से बस्ती हुई बर्बाद, लोगों के चले जाने से बस्ती हुई बर्बाद। मसरूफ़ दुआ थे जो यहाँ घर कई दिन तक, मसरूफ़ दुआ थे जो यहाँ घर कई दिन तक। दिल देखता रहता है धुआं शाम का हर रोज़, दिल देखता रहता है धुआं शाम का हर रोज़। चुपते ही रहे यादों के नश्तर कई दिन तक, चुपते ही रहे यादों के नश्तर कई दिन तक। और कुछ गज़लें मेरे दूसरे मजमूए कलाम दस्तक का सच, जो वाणी प्रकाशन दिल्ली से शाया हुआ है, प्रकाशित है, उसमें से सुनिएगा। हिंदी मिजाज की एक गज़ल के रास्ता तन्हा तन्हा काटा बिन बाती के रात, रास्ता तन्हा तन्हा काटा बिन बाती के रात। देह का मौसम खूब सताया बिन साथी के रात, देह का मौसम खूब सताया बिन साथी के रात। और उम्र की चादर खिसकी जीवन के कांधे से, और उम्र की चादर खिसकी जीवन के कांधे से। और आहों को बाचा हमने बिन पाती के रात, और आहों को बाचा हमने बिन पाती के रात। और देखिए कि सुनकर सबका उसने अपना जीवन भरमाया, सुनकर सबका उसने अपना जीवन भरमाया। झूला चाहा मिली सलीबें बिन थाती के रात, झूला चाहा मिली सलीबें बिन थाती के रात।
और धूप में चलते रहे हमेशा वैसे ही हम लोग, धूप में चलते रहे हमेशा वैसे ही हम लोग, जैसे पैदल कोई राजा बिन हाथी के रात, जैसे पैदल कोई राजा बिन हाथी के रात। और लाठी गोली खाई हमने खूब जुलूसों में, लाठी गोली खाई हमने खूब जुलूसों में, संज्ञा शून्य जिस्म ने काटी बिन छाती के रात, संज्ञा शून्य जिस्म ने काटी बिन छाती के रात। एक प्रयोगात्मक गजल देखिए कि निकली है खुश धूप समंदर या कोई, निकली है खुश धूप समंदर या कोई, खुद में है सब मस्त कलंदर या कोई, निकली है खुश धूप समंदर या कोई, खुद में है सब मस्त कलंदर या कोई, बुझ जाता है तेज रोशनी में तारा, बुझ जाता है तेज रोशनी में तारा, रह जाती है शाम सिमट कर या कोई, रह जाती है शाम सिमट कर या कोई। और छत के नीचे पंखा खोले सोता तू, छत के नीचे पंखा खोले सोता तू, रोता बच्चा फुटपाथों पर या कोई, रोता बच्चा फुटपाथों पर या कोई। और सूरज धूप शजर किताबें अलमारी, तितली फूल सितारे घर घर या कोई, सूरज धूप शजर किताबें अलमारी, तितली फूल सितारे घर घर या कोई। और इसमें एक और गज़ल है जो उसी काल में लिखी गई है कि शुरू शुरू में यूं हुआ धुआं धुआं उठा किया, शुरू शुरू में यूं हुआ धुआं धुआं उठा किया, कि बस्तियों के साथ साथ मैं भी खुद जला किया, शुरू शुरू में यूं हुआ धुआं धुआं उठा किया, कि बस्तियों के साथ साथ मैं भी खुद जला किया। तमाम शहर था हम सफ़र पर साथ कोई भी न था, जहाँ जहाँ गया वहाँ अकेला ही रहा किया। और देखिए कि कभी न हाथ आई उसको ज़िंदगी की मंजिलें, कभी न हाथ आई उसको ज़िंदगी की मंजिलें, जो ख्वाब बन के आँख में रहा किया बहा किया, जो ख्वाब बन के आँख में रहा किया बहा किया। वो राहें सुबह शाम की, वो घर भी दूर पास के, उन्हीं में ये चरागे दिल जला किया बुझा किया। वो राहें सुबह शाम की, वो घर भी दूर पास के, उन्हीं में ये चरागे दिल जला किया बुझा किया। वो लोग भी चले गए जो थे रहे हयात खुद, वो लोग भी चले गए जो थे रहे हयात खुद, न ये कहो जिया किया न ये कहो मरा किया। वो आरज़ू का चांद कब उतर के छत पे आएगा, वो आरज़ू का चांद कब उतर के छत पे आएगा, कि मेरे घर में धूप ही का सिलसिला रहा किया, कि मेरे घर में धूप ही का सिलसिला रहा किया। और शेर देखिए कि वो आईनों का शहर था बस इतना जानता हूँ मैं, वो आईनों का शहर था बस इतना जानता हूँ मैं। पता नहीं फिर उसके साथ पत्थरों ने क्या किया, पता नहीं फिर उसके साथ पत्थरों ने क्या किया। इसी संदर्भ में एक दंगों पर लिखी, दंगों के विरुद्ध कविता है। हम तो समझे हम तो समझे रोज की मानिंद पत्थर आएगा, हम तो समझे रोज की मानिंद पत्थर आएगा, क्या खबर थी तन से कटकर घर में एक सर आएगा। हम तो समझे रोज की मानिंद पत्थर आएगा, क्या खबर थी तन से कटकर घर में एक सर आएगा। मैं तो शोलों के हिसारों में कभी का घिर चुका, अब मेरी इज्जत में न जाने कौन सा घर आएगा, अब मेरी इज्जत में न जाने कौन सा घर आएगा। एक बहुत पुरानी गज़ल है और जहन में उसकी परछाइयाँ करवट ले रही है, और वो अपनी वालदा के इंतकाल पर लिखी गई थी।
तेरा दामन खोकर रोया आंखों का खुद सावन माँ। तेरा दामन खोकर रोया आंखों का खुद सावन माँ। रहा तड़पता घर आंगन में मेरा छूटा बचपन माँ। रहा तड़पता घर आंगन में मेरा छूटा बचपन माँ। बचपन माँ और आड़ी तिरछी खिंची लकीरों से बनती तस्वीरों में। आड़ी तिरछी खिंची लकीरों से बनती तस्वीरों में एक अंधेरा है तू जिसमें दीपक जैसी रोशन माँ। एक अंधेरा है तू जिसमें दीपक जैसी रोशन माँ। और किसी सुबह के सूरज से कब रात अंधेरी कटती है। जितनी सांसें उतना जीवन बाकी चलता पाऊं ना। खुद घर का सन्नाटा बोले आंख लगी तो बेहतर है। धुंध ओढ़ कर पड़ा किनारे खबर सुनाता दर्पण माँ। और सारी दुनियादारी रस्में इसीलिए तो तोड़ी कैसे करता अर्पण तुझको मैं खुद का ही तर्पण माँ। एक और गजल जो बिल्कुल ही श्रृंगारिक है कि दिन डूबा तो ऊबे दिल की तन्हाई भी बोलेगी। दिन डूबा तो ऊबे दिल की तन्हाई भी बोलेगी। घर की चार दीवारी हो तो परछाई भी बोलेगी। घर की चार दीवारी हो तो परछाई भी बोलेगी। और छोटे आंगन वाले घर की इज्जत बांधे रखना तुम। बाजारों में रौनक हो तो महंगाई भी बोलेगी। छोटे आंगन वाले घर की इज्जत बांधे रखना तुम। बाजारों में रौनक हो तो महंगाई भी बोलेगी। और शब की खामोशी महकेगी तेरे बदन की खुशबू से। शब की खामोशी महकेगी तेरे बदन की खुशबू से। दिल की धड़कन बनकर तेरी बीनाई भी बोलेगी। दिल की धड़कन बनकर तेरी बीनाई भी बोलेगी। और घर की बातें चलते चलते जाने कितनी दूर गई। घर की बातें चलते चलते जाने कितनी दूर गई। बीच राह से लौटी हो तो रुसवाई भी बोलेगी। बीच राह से लौटी हो तो रुसवाई भी बोलेगी। और लहरों का क्या बीच समंदर उठती गिरती रहती है। लहरों का क्या बीच समंदर उठती गिरती रहती है। सुनने वाला साहिल हो तो गहराई भी बोलेगी। सुनने वाला साहिल हो तो गहराई भी बोलेगी। और ये गजल देखिए कि सूरज भी अब लम्हों का घर बदलेगा। सूरज भी अब लम्हों का घर बदलेगा। देखते जाना धूप का मंजर बदलेगा। सूरज भी अब लम्हों का घर बदलेगा। देखते जाना धूप का मंजर बदलेगा। साहिल पे कश्ती को लाकर रात गए। साहिल पर कश्ती को लाकर रात गए। दुनिया को फिर चांद निकल कर बदलेगा। दुनिया को फिर चांद निकल कर बदलेगा। और बच्चों की जमघट से लेकर चौखट तक, बच्चों की जमघट से लेकर चौखट तक खेलों से ही आंगन जुड़कर बदलेगा। खेलों से ही आंगन जुड़कर बदलेगा। और दीवारों से धूप उतर जब आएगी, दीवारों से धूप उतर जब आएगी, साया कोई उसके तेवर बदलेगा। एहसासों की चौखट से बाहर आकर कोई खुद को कितना अंदर बदलेगा। कोई खुद को कितना अंदर बदलेगा। कुछ इसी तरह के और शेर सुनिए कि सूरज भी वही है, वही रास्ता है हमारा। सूरज भी वही है, वही रास्ता है हमारा। लगता है सफर धूप ही लिखा है हमारा। सूरज भी वही है, वही रास्ता है हमारा। लगता है सफर धूप ही लिखा है हमारा। मालूम नहीं किसकी तलब में है रवा हम। दिल जाने किसे ढूंढता फिरता है हमारा। दिल जाने किसे ढूंढता फिरता है हमारा।
और हालात के इस मोड़ पे हम आ तो गए हैं, अब देखना है कौन सा रास्ता है हमारा, अब देखना है कौन सा रास्ता है।